अपने आसपास आपने छिपकली जरूर देखी होंगी। ये रात में शिकार पर निकलती हैं और दिन में छिप जाती हैं। छिपकलियां घरों में भी खूब नजर आती हैं, मगर जानते हैं कि ये कितने समय तक जिंदा रहती हैं या फिर छिपकली कितने दिन में पैदा होती है? इसका जवाब किसी को भी चौंका देगा। छिपकली आमतौर पर 5 से 7 साल तक जिंदा रहती हैं। इसके बच्चे अंडे से करीब 40 से 60 में निकलते हैं। हालांकि इसमें बदलाव भी संभव है।